while sneezing, keep your head downwards and cover your mouth. Voice should be quiet. तीन चीज़ां ने. फर्स्ट, अपने हेड ਨੂੰ डाउन करना है, ठीक है. कवर योर माउथ, अपने मूँह ਨੂੰ कवर करना है, मूँह ਦੇ ਅੱਗੇ हैंड रखने ने. वॉइस शुड बी क्वाइट, अपनी आवाज़ ਨੂੰ दबाने की कोशिश करनी है, ठीक है, कम आवाज़ निकले. नेक्स्ट, इट इज़ अ सुन्ना टू रिसाइट अल्हम्दुलिल्लाह आफ्टर स्नीजिंग. जरा स्नीजिंग पर्सन है ना, उसकी छींक आई है तो की आखसी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह पड़ेगा. इट इज़ वाजिब फॉर द हेयर टू रिसाइट यरहमुकल्लाह. हुण जेड़ा बंदा सुन रहा है ना, वो यरहमुकल्लाह आखसी, ठीक है. जेड़ा बंदा छींक स्नेजिंग पर्सन है, जिस बंदे ने छींक मारी है, अल्हम्दुलिल्लाह आखसी. हुण जेड़ा बंदा सुन रहा है ना कि भाई छींक मारने वाले बंदे ने अल्हम्दुलिल्लाह आख्या है, वो जेड़ा हेयर है वो यरहमुकल्लाह आखसी, ठीक है. उसने ऊपर वाजिब है, ज़रूरी है कि वो यरहमुकल्लाह आखे, ठीक है. अगर उसकी कन्ना विच आवाज़ पै गई है ना कि स्नेजिंग पर्सन ने अल्हम्दुलिल्लाह आख्या, तो हेयर यरहमुकल्लाह आखसी उसने पर ज़रूरी है. ठीक हो गया. फिर की होएगा, व्हेन द स्नेजिंग पर्सन लिसन्स टू द रिप्लाई ऑफ द हेयर ही शुड रिसाइट यगफिरुल्लाहु लना व लकुम. हुण जेड़ा स्नेजिंग पर्सन है वो जो लिसन करेगा कि भाई जरा हेयर है उसने यरहमुकल्लाह आख्या है, तो फिर उसने रिप्लाई विच की आखसी यगफिरुल्लाहु लना व लकुम. ठीक है, राइट, समझ आ गई है.